कम नाजरीन, इस वक्त हम जहाज़ उड़ाने वाले हैं। ये देखें नाजरीन, फ्लाइट PK-7 की रवानगी है। ये देखें नाजरीन, विक्ट्री हमने हासिल कर लिया लेवल 1 की। और अब हम फ़्लाइट नंबर 2 की उड़ान भरने वाले हैं। ये देखिए नाज़रीन, फुल स्पीड के साथ हमने इसको ओपन किया। ये देखें नाज़रीन, इसको ऊपर की तरफ करें और ये डाउन डाउन, और ये देखें चेक पॉइंट की तरफ हम जा रहे हैं। और विक्ट्री 2 भी हमने हासिल कर ली है। अब हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेवल की तरफ जाएंगे। ये मैं पहली बार खेल रहा हूँ। और इसको ये देखें, ये ओपन है, हो गया। ये अब इस गोल दायरे से अंदर जो है ना, हमने करना है, इसको इससे गुजारना है। ये देखें चेक पॉइंट की तरफ जा रहा है। और विक्ट्री 3 भी कंप्लीट हो गई है। और अब हम नेक्स्ट करते हैं विक्ट्री 4 की तरफ। ये देखें, ये देखें, इसमें से गुजरना है इसको बाहर से। और ये देखें, कोशिश हमारी यही है कि यहाँ से लैंड हो जाए। और ये देखें नाज़रीन, अब हम इसको नीचे की तरफ करेंगे।